हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल एसएस शर्मा इलेक्ट्रॉनिक में। आज के इस वीडियो में हम लाइट में पाइप फिटिंग का काम कर रहे हैं, जो कि लेंटर में पाइप डाले जाते हैं लाइट फिटिंग करने के लिए। वो यहाँ पर हम डाल रहे हैं। ये देखिए, यहाँ पर फैन बॉक्स और कंसील्ड हमने लगाई हुई हैं। छज्जे का भी कनेक्शन यहाँ पर हमने किया है, जो आगे कंसील पड़ी हुई हैं। ये हमारी 5 छज्जे में पड़ी हुई हैं। और उसके बाद कमरे में दो दो हमारे फैन बॉक्स पड़े हुए हैं। यदि आप पूरा वीडियो इसका देखना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि कैसे पाइप पड़ते हैं, तो यूट्यूब पर जाकर हमारे चैनल पर देख सकते हैं। फुल वीडियो हमारे चैनल पर पड़ा हुआ है। धन्यवाद।